स्पेस, जो देखने में काला और खामोश नजर आता है, असल में यहाँ इतना कुछ हो रहा है जिसे ना हम सुन सकते हैं और ना सोच सकते हैं। नासा के प्रोब्स ने कुछ ऐसी अजीब गरीब आवाजें रिकॉर्ड की हैं जिसे सुनकर आप हैरान हो जाओगे। 28 नवंबर 1961 में कुछ ऐसा होता है जो हमारे लिए मिस्ट्री बनकर रह जाता है, जब दो इटालियन भाइयों ने अपने स्पेस ऑब्जर्वेटरी से कुछ साउंड रिकॉर्ड करा था। किसी महिला की अजीब गरीब आवाजें सुनाई दे रही थी और उन्होंने बताया कि वो महिला हॉट हॉट ऑक्सीजन ऑक्सीजन बोल रही थी। उन भाइयों को लगा कि ये कोई स्पेस इमरजेंसी है, या तो कोई एस्ट्रोनॉट स्पेस में फंस गई है जो हमसे हेल्प मांग रही है। नासा और अन्य स्पेस एजेंसी को इसके बारे में इन्फॉर्म कर देते हैं। झटका तो तब लगता है जब नासा और अन्य स्पेस एजेंसी बोलते हैं कि हमने 1961 को किसी भी वुमेन एस्ट्रोनॉट को भेजा ही नहीं। तो फिर वो अजीब आवाज किसकी थी? ये आवाज आज तक मिस्ट्री ही बन के रह गई है, और ये है महिला की रियल रिकॉर्डिंग जो स्पेस से आ रही थी। आज से 44 साल पहले 5 सितंबर 1977 को नासा ने एक स्पेस प्रो को रवाना किया था, और ये स्पेस प्रो वॉयेजर 1 के नाम से जाना जाता है, जो पिछले 44 सालों से लगातार नासा के बेस स्टेशन से कांटेक्ट में है। वॉयेजर 1 को ऐसे मिशन के लिए भेजा गया जहां से वापस आने की कोई उम्मीद नहीं है। ये स्पेस प्रो डीप स्पेस में 61,500 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ट्रैवल कर रहा है। हमसे बहुत दूर अंधेरे में सोलर सिस्टम और यूनिवर्स के बारे में बहुत सी अनसुलझी बातों को भेज रहा है, और हम स्पेस के इस हिस्से को इंटरस्टेलर स्पेस कहते हैं। एक बार बहुत बड़ी चीज घटती है। 2012 में इस इंटरस्टेलर स्पेस में दाखिल होते ही नासा के एक साइंटिस्ट को वॉयेजर 1 की तरफ से एक ऐसा सिग्नल मिलता है जो सबके रोंगटे खड़े कर देता है। जब उस सिग्नल को परखा तो पता चला कि उसमें ऐसी आवाज थी जो वॉयेजर 1 ने रिकॉर्ड की थी, हमारी दुनिया से काफी किलोमीटर दूर। ऐसी क्या आवाज थी जिसने साइंटिस्टों के रोंगटे खड़े कर दिए थे? ये आवाज अर्थ से 1400 करोड़ किलोमीटर दूर रिकॉर्ड की गई, जो आवाज ना खत्म हो रही थी ना ही कम हो रही थी। साइंटिस्ट भी हैरान हो गए। इस तरह 1 साल बीता, फिर 2 साल बीते, फिर 3 साल बाद इसकी आवाज थोड़ी कम हुई। ये आवाज वॉयेजर 1 की सबसे बड़ी आवाज थी, जिसकी साइंटिस्टों की नींदें हराम कर दी थी। इसी बात से बड़े बड़े रिसर्चर्स और साइंटिस्ट हैरान हो गए कि 3 साल तक ये आवाज लगातार कहां से आई और किसकी आवाज थी ये। एक बात तो कंफर्म थी कि हमारे सोलर सिस्टम के बाहर कोई ना कोई ऐसी ताकत छिपी हुई है जो इस आवाज की ताकत बन रही है। लेकिन स्पेस में तो कोई आवाज नहीं होती, तो इस आवाज को रिकॉर्ड कैसे किया गया? ये सच है कि स्पेस में जाते हुए कोई भी आवाज कानों में नहीं पड़ती, बल्कि कोई एस्ट्रोनॉट के साथ कोई धमाका भी हो जाए तो वो धमाका दिखेगा जरूर, लेकिन उसकी कोई आवाज नहीं आएगी, क्योंकि आवाज को कानों तक पहुंचने के लिए हवा और एटमॉस्फेयर की जरूरत होती है, जो कि दोनों चीजें स्पेस में नहीं होती। हमारे कान इन आवाजों को नहीं सुन सकते, लेकिन वॉयेजर 1 इन आवाजों को रिकॉर्ड करके हमें अर्थ तक भेजता है,
ताकि हम इनको रिकॉर्ड करके सुन सकें। यही वो अनोखी आवाज थी जो वॉयेजर 1 ने इंटरस्टेलर स्पेस से भेजी थी। लेकिन हैरान करने वाली ये बात है कि ये आवाज कहाँ से आई। कुछ साइंटिस्ट का कहना है कि ये आवाज स्पेस में ट्रेवल करते प्लाज्मा वेव्स के ट्रेवल करने से आई होगी, और कुछ रिसर्चर्स का कहना है कि डीप स्पेस में जरूर ऐसी ताकतें मौजूद हैं जिसकी एनर्जी से ये आवाज आई है। वो कौन सी ताकत है जिसकी वजह से ये आवाज और एनर्जी आती है, इन सबको समझने की शक्ति हम इंसानों के पास नहीं है। वॉयेजर 1 अपने एंटीने से ये वेव्स कैप्चर करके उनको रेडियो सिग्नल में कन्वर्ट करता है और फिर ये अर्थ की तरफ ट्रांसमिट कर देता है। बेशक ये मैसेज लाइट की स्पीड से ट्रेवल करता है, लेकिन फिर भी इनको नासा के एंटीनों तक पहुंचने में 21 घंटे लग जाते हैं। फिर 2007 में रिसर्चर्स को ऐसी आवाजें सुनाई देती थी जो आधे सेकंड्स में ही गायब हो जाती थी। ऐसी आवाजें सुनकर ऐसा लग रहा था कि एलियन अपने वारशिप के लेजर बीम से वॉयेजर 1 पर हमला करने की कोशिश कर रहा हो। और जब ये आवाज आई तो वॉयेजर 1 ने ये हैरान करने वाली आवाज रिकॉर्ड करी। ये बात प्रूफ हो गई कि हमारे अलावा भी डीप स्पेस में कोई है जो हमसे भी शक्तिशाली और एडवांस है। 2016 में कैनेडियन एस्ट्रोनॉमर ने हमारे मिल्की वे में कुछ ऐसा भयानक सा देखा। उन्होंने देखा कि 234 स्टार्स एक ही टाइम पर एक साथ एक ही जगह पर ब्लिंक कर रहे थे। ये देखकर साइंटिस्ट बहुत हैरान हो गए, क्योंकि ऐसा होना हमारे स्पेस में इम्पॉसिबल है। ऐसा भी कहा जाता है कि ये कोई एलियन द्वारा भेजा गया संकेत है या फिर हमारी धरती पर कब्जा करने का संकेत है। ऐसी कई सारी चीजें हैं जो हमारे यूनिवर्स में अनसुलझी हुई हैं। इसीलिए कहा जाता है कि हमारे साइंटिस्ट ने अभी पूरे यूनिवर्स का 0.25% ही कवर किया है, और कहा जाता है कि जितना साइंटिस्ट स्पेस को कवर कर रहे हैं उतना ही स्पेस एक्सटेंड हुआ जा रहा है। इसके पीछे का राज हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे।